हेलो मिस्टर बबलू, प्लीज पिक अप द फोन। बबलू जी, आपको किसी ने तहे दिल से याद किया है। आपके फोन की रिंग बज रही है, कृपया अपना फोन उठाइए और बात कीजिए। हेलो मिस्टर बबलू, आप कहाँ पर हैं? कृपया अपना फोन उठाइए और बात कीजिए। आपके चाहने वाला का कॉल आया है बबलू जी, कृपया एक नज़र अपना फोन पर दीजिए, कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। हेलो मिस्टर बबलू, प्लीज पिक अप द फोन। जितना जल्द हो सके अपना फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। प्लीज़ बबलू, प्लीज़ पिक अप द कॉल।